हेलो नमस्कार दोस्तों। यूनिक हेल्थ वीडियोज़ में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि जब किसी भी इंसान को खाना खाते वक्त सूखा दस्ता उठ जाता है या खाना खाने के तुरंत बाद में सूखा दस्ता उठ जाता है, तो उसके लिए यानी उस दस्ते को दूर करने के लिए क्या बेहतरीन उपाय अपनाना चाहिए। यानी आपको जब खाना खाओगे उस वक्त आपको दस्ता नहीं उठे, उसके लिए क्या बेहतरीन घरेलू उपाय अपनाना चाहिए, आज वो हम आपको बताएंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको नई नई वीडियो मिलती रहें। तो चलिए अब वो नुस्खा हम बताते हैं जिसका प्रयोग करने से आपको सूखे दस्ते की खांसी नहीं उठेगी, यानी जब आप खाना खाओगे उस टाइम आपको सूखा दस्ता नहीं उठेगा। तो दोस्तों उसके लिए आपको ये करना है कि जब आप खाना खाओगे तो कम से कम एक डली इसमें से, जैसे बड़ी डली है तो बड़ी डली है गुड़ की, इसमें से आप अपनी इच्छा के अनुसार जितना आप आसानी से गुड़ खा सको उतना हिस्सा यानी उतनी डली आपको गुड़ की लेके बैठनी है जब आप खाना खाओगे। और दोस्तों जैसे आप खाना खाते रहोगे, खाना खाते वक्त ही बीच बीच में थोड़ा थोड़ा गुड़ अपनी इच्छा के अनुसार आप थोड़ा थोड़ा गुड़ खाना है आपको दोस्तों। और दोस्तों कम से कम 1 गिलास पानी लेके बैठना है अपने पास में, हल्का फुल्का पानी पीना है अपनी इच्छा के अनुसार, और थोड़ा थोड़ा गुड़ खाना है खाना खाते वक्त ही, बीच बीच में ही। तो दोस्तों इससे आपको सूखा दस्ता नहीं उठेगा, और खाना न तो खाना खाते वक्त उठेगा आपको सूखा दस्ता, और न खाना खाने के बाद में ही उठेगा आपको सूखा दस्ता। और इसमें एक बहुत बड़ी बात ध्यान रखने वाली ये है कि दोस्तों कम से कम 1 गिलास ही पानी पी सकते हो आप खाना खाते वक्त, और जब आप खाना खा लोगे फिर बाद में आपको कम से कम आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है। अगर आप खाना खाने के बाद में तुरंत पानी पियोगे तब भी आपको हल्का फुल्का दस्ता उठ सकता है, इसलिए ज़्यादा पानी नहीं पीना है खाने खाते वक्त। खाना खाने के आधे घंटे बाद में ही आप फिर ज़्यादा पानी पी सकते हो। केवल 1 गिलास पानी ही आप खाना खाते वक्त पी सकते हो, थोड़ा थोड़ा। और दोस्तों बीच बीच में थोड़ा थोड़ा गुड़ भी खाना है आपको। जैसे ये बड़ी डली है, ये तो बड़ा थपला है या बड़ी डली है गुड़ की, इसमें छोटी डली आपको अपनी इच्छा अनुसार लेके बैठनी है जब आप खाना खाओगे, और बीच बीच में खाते रहना है गुड़ थोड़ा थोड़ा। तो दोस्तों आपको ये दस्ता बिल्कुल नहीं उठेगा, और आपके दस्ते की बीमारी जो है, या इसे बीमारी भी नहीं कह सकते, हल्की फुल्की जो भी कमी है ये आपकी दूर हो जाएगी, यानी आपको खाना खाते वक्त दस्ता नहीं उठेगा और आप बिल्कुल स्वस्थ रहोगे दोस्तों। तो दोस्तों इस विधि को ज़रूर अपनाना चाहिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।